स्टेशन पर उतरते ही जब 8-10 ऑटो रिक्शा वाले घेर कर खड़े हो जाते हैं तो कसम से सेलिब्रिटी वाली फीलिंग आती है। आजकल माँ बाप अपने बच्चों को स्कूल बस में बैठाकर ऐसे बाय बाय करते हैं कि जंग में भेज रहे हो, स्कूल में नहीं। हम तो रोजाना एक लात खाकर जाते थे। जिस दिन नहीं पड़ती थी हम समझ जाते थे कि आज संडे है। मेरी वाली तो बहुत गरीब थी भाई, कुछ ना दे सकी तो बेचारी धोखा ही दे गई। बाप परेशान है कहीं खेतों की फसल न खराब हो जाए और बेटा स्टेटस लगा रहा है मैं बादल बन जाऊं तुम बारिश बन जाना। मेरी बस चले तो मैं आप सबको कहीं घुमाने ले जाऊं, पर क्या करूं मेरे पास बस ही नहीं है। बुआ के घर